रवि अपने नए घर में पहली रात सो रहा था। अचानक आधी रात को दरवाजे पर खटखटाने की आवाज आई। ठक ठक ठक। रवि ने घड़ी देखी, 3:03। उसने डरते हुए पूछा, कौन है? बाहर से धीमी आवाज आई, दरवाजा खोलो, मैं अंदर फंस गया हूं। रवि घबरा गया। अंदर फंसा? वो तो अकेला था। उसने धीरे धीरे दरवाजा खोला। बाहर कोई नहीं था। जैसे ही वो मुड़ा, उसके पीछे अलमारी का दरवाजा खुद खुल गया और अंदर से वही आवाज आई, अब तुम बाहर फंस गए हो।